हेलो किड्स, आज हम सीखेंगे 20 पक्षियों के नाम इंग्लिश और हिंदी में। पैरॉट। पैरॉट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता हरे रंग का बोलने वाला सुंदर पक्षी होता है। पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है और इसके पंख बहुत सुंदर होते हैं। क्राउ। क्राउ को हिंदी में कौवा कहते हैं। कौवा काले रंग का बुद्धिमान पक्षी होता है। पीजन। पीजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर शांत स्वभाव का पक्षी होता है। स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। गौरैया छोटी और प्यारी चिड़िया होती है। डक। डक को हिंदी में बत्तख कहते हैं। बत्तख पानी में तैरने वाला पक्षी होता है। हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गी अंडे देने वाला पालतू पक्षी है। ईगल। ईगल को हिंदी में गरुड़ कहते हैं। गरुड़ बहुत ऊंचाई पे उड़ने वाला शक्तिशाली पक्षी है। आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। उल्लू रात में जागने वाला पक्षी होता है। स्वान। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। हंस सफेद रंग का सुंदर पानी में तैरने वाला पक्षी है। किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में राम चिड़ैया कहते हैं। राम चिड़ैया रंग बिरंगा पक्षी होता है जो मछली पकड़ता है। वुडपीकर। वुडपीकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। कठफोड़वा पेड़ों को अपनी चोंच से ठोकने वाला पक्षी होता है। पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन कहते हैं। पेंगुइन बर्फीले क्षेत्रों में रहने वाला पक्षी है। फ्लैमिंगो। फ्लैमिंगो को हिंदी में फ्लैमिंगो कहते हैं। फ्लैमिंगो लंबे पैरों और गुलाबी रंग वाला सुंदर पक्षी है। कोयल। कोयल को हिंदी में कोयल कहते हैं। कोयल अपनी मीठी आवाज के लिए प्रसिद्ध पक्षी है। क्रेन। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। सारस लंबे पैरों वाला सुंदर पक्षी होता है। फैल्कॉन। फैल्कॉन को हिंदी में बाज कहते हैं। बाज बहुत तेज उड़ने वाला शिकारी पक्षी है। वल्चर। वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। गिद्ध बड़े आकार का पक्षी होता है और बहुत ऊंचाई तक उड़ सकता है। टर्की। टर्की को हिंदी में टर्की कहते हैं। टर्की बड़ा और रंगीन पंखों वाला पक्षी होता है। पैराकीट। पैराकीट को हिंदी में सुग्गा कहते हैं। सुग्गा छोटा हरे रंग का सुंदर पक्षी होता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल किड्स स्टोरी एंड सॉन्ग्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई मज़ेदार लर्निंग वीडियो में। बाय बाय किड्स।